लाइव क्लासेस। तो दोस्तों जैसे कि आपका एलडीसी का रिजल्ट आ चुका है, शॉर्ट लिस्टेड जो भी कैंडिडेट्स हुए हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए, उनके लिए मैं वीडियो बना के लाई हूँ कि इस तरह से आप तैयारी कर सकते हैं। आगे का जो प्रोसेस है इसके साथ में अपन इसके बारे में बात करेंगे कि पहले तो किसके बारे में, इसकी जो टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको कितने मार्क्स चाहिए होंगे और किस तरह का आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन अपन टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे। तो जिन भी कैंडिडेट्स ने जो एलडीसी का एग्जाम दिया था और उनका रोल नंबर जो है लिस्ट में आ चुका है, उनको अपियर होना होगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। और उसके बाद में फाइनल सिलेक्शन जो होगा एलडीसी वाला क्लर्क का जो है, उसके लिए आप दोनों के मार्क्स एड होंगे। फिर उसके बाद में आपकी मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी। तो अंक और पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं। लिखित परीक्षा में क्वालिफाई करने वाले जो भी कैंडिडेट्स हैं, अब वो टाइपिंग टेस्ट में अपियर होंगे, जिसमें आपकी स्पीड चेक की जाएगी, टाइपिंग स्पीड, और अभ्यर्थी कितनी स्पीड से और कितनी दक्षता से, यानी करेक्ट टाइपिंग जो वो बोलते हैं कि उसमें कुछ भी मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए वर्ड्स में, उसका कितनी अच्छे से टाइप कर सकते हैं। और इसकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कितना आपको कितने मिनट में कितनी जो वर्ड्स टाइप करने, टाइपिंग में गलतियां नहीं होनी चाहिए। टाइपिंग स्पीड और दक्षता परीक्षण कुल 100 अंकों का होगा, मतलब कि 100 मार्क्स का आपका स्पीड टेस्ट होने वाला है एलडीसी का। इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों की टाइपिंग आपसे करवाई जाएगी। तो जो भी अभी इसकी जो डेट्स आई नहीं है टाइपिंग टेस्ट की, लेकिन जल्द ही होगा इसका टाइपिंग टेस्ट भी। तो आप उसकी तैयारी करने में जुट जाइए, क्योंकि 100 मार्क्स का ये होने वाला है आपका, 100 मार्क्स का टाइपिंग टेस्ट होने वाला है हिंदी और इंग्लिश का। कंप्यूटर पर टाइपिंग स्पीड चेक करने के लिए 10 मिनट का आपको समय दिया जाएगा, 10 मिनट दिए जाएंगे। दक्षता परीक्षण के लिए भी 10 मिनट का समय मिलेगा। हिंदी और अंग्रेजी दोनों के लिए अलग अलग समय मिलेगा, मतलब कि 10 मिनट का आपका टाइपिंग स्पीड होगी हिंदी की और 10 की इंग्लिश की होगी। इसमें आपको 500 शब्द दिए जाएंगे टाइप करने के लिए। तो आप कितने अच्छे से उसको टाइप कर सकते हैं, कितनी आपकी स्पीड है, ये आपकी जो टेस्टिंग होगी इसमें। दक्षता परीक्षण में आपसे वर्ड और एक्सेल पर काम करने के बारे में पूछ सकते हैं। तो आप जो वर्ड एक्सेल में आप कितने अच्छे से टाइप कर सकते हैं। एलडीसी जो क्लर्क वाली पोस्ट होती है वो इसी तरह की पोस्ट होती है, तो उसके लिए आपका टाइपिंग टेस्ट होता है। सुपर स्क्रिप्ट क्या होता है, ये स्क्रिप्ट क्या होती है, इसमें किसी वर्ड और बोल्ड करने के लिए क्या कहा जा सकता है, या किसी वाक्य को अलाइन करने के लिए भी पूछा, मतलब कि वर्ड और एक्सेल की आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, तो जो भी तैयारी कर रहे हैं अच्छे से किसी इंस्टीट्यूट से आप तैयारी कर सकते हैं टाइपिंग स्पीड की। और हिंदी और अंग्रेजी के टेस्ट, मतलब इंग्लिश का तो जैसे कोई भी लैपटॉप है, कंप्यूटर, आप वहाँ पे टेस्ट स्पीड पे चेक कर सकते हैं। ये प्रॉब्लम जब आती है जब ग्रेजुएशन वाले जो हैं, बीए जिन्होंने कर रखा है या फिर बीकॉम कर रखा है, या इनको जिनने अभी तक टाइपिंग स्पीड जिनकी अच्छी नहीं है, जिन्होंने प्रोफेशनल कोर्स कोई नहीं कर रखा, तो उनको ये प्रॉब्लम मोस्टली आती है। तो उनको क्या करना चाहिए, अगर आपकी बिल्कुल भी टाइपिंग स्पीड अच्छी नहीं है तो आप जाके कोचिंग कोई ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे टाइपिंग स्पीड आपको सिखाई जाती है। ठीक है, आप 10-15 दिन में आराम से इसको सीख सकते हैं। पास होने के लिए कितने मार्क्स और स्पीड चाहिए? पास होने के लिए आपको 36% मार्क्स लाना कंपलसरी है, इसको क्वालिफाई करना पड़ेगा आपको, यानी होने वाली 4 टाइपिंग परीक्षणों के प्रत्येक टेस्ट में अभ्यर्थी को कम से कम 9 अंक लाना होगा। टोटल जो है दक्षता और आपकी जो स्पीड दोनों जो होंगे हिंदी और इंग्लिश के, उनमें दोनों टेस्ट होंगे आपके। एक तो टाइपिंग स्पीड होगी और एक दक्षता, मतलब कि इसमें चेक किया जाए कि आप कितने अच्छे से, मतलब कि इसके बारे में पूछा जा सकता है। जैसे मैंने भी बताया सुपर स्क्रिप्ट क्या होती है, वर्ड में आप क्या इसको बोल्ड करिए या फिर इसको अलाइन करिए, अंडरलाइन करिए, इस तरह से आपको जो काम करवाया जा सकता है वहाँ पे। तो ये दक्षता इसको भी कहते हैं कि कितने अच्छे से आप वर्ड और एक्सेल पे काम कर सकते हैं। ठीक है, तो ये टोटल मार्क्स आपको 4 इसमें सेक्शन होने वाले हैं और 9 मार्क्स का आपके सारे सेक्शन होने वाले। पहले भी परीक्षाओं का पैटर्न देखे तो 100 शब्द टाइप करने पर 5 अंक, 200 शब्द लिखने पर 10 अंक और 500 शब्द टाइप करने पर 25 अंक पक्के हो जाएंगे। अगर अंग्रेजी में आपकी टाइपिंग स्पीड प्रति मिनट 50 शब्द है तो आपके 25 मार्क्स पक्के हो सकते हैं। देखिए, अगर आप इंग्लिश में तो मोस्टली सबकी अच्छी होती है, हिंदी में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, तो हिंदी पे आप कॉन्सेंट्रेट करिए। इंग्लिश में अगर आप 50 वर्ड भी पर मिनट लिख देते थे तो भी आपके 25 मार्क्स पक्के हो जाएंगे 100 में से। ठीक है, तो कितना इजी है टाइपिंग स्पीड टेस्ट तो क्वालिफाई करना। अगर आपकी इंग्लिश पे अच्छी टाइपिंग स्पीड है, 36 टोटल मार्क्स आपको लाने हैं, कैसे भी लाइए आप। लेकिन हिंदी में ऐसे नहीं कि क्वालिफाई भी करना होता है इसको, तो 9 अंक तो आपको कंपल्सरी हर उस सेक्शन में लाने पड़ेंगे। बता दें कि 5 कैरेक्टर का एक वर्ड माना जाता है, 5 कैरेक्टर का एक वर्ड माना जाता है। इंग्लिश में आपको कैलिब्री फॉन्ट में टाइप करना होगा, या मतलब कि अगर आप स्पीड वहाँ पे पूरे इंस्ट्रक्शन आपको दिए जाते हैं वो आप पहले से ध्यान से देखें, क्योंकि अगर आपने रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर लिया तो टाइपिंग स्पीड तो आप इजीली क्वालिफाई कर सकते हो। तो बस आपको इंस्ट्रक्शन पे ध्यान देना, कॉन्सेंट्रेट रखना अपनी स्पीड पे, यही उसमें वहाँ पे बस देखा जाता है। हिंदी में 400 शब्द का पैराग्राफ दिया जाएगा, जिस हिंदी में अगर आप
40 वर्ड प्रति मिनट टाइप कर सकते हैं। इंग्लिश में 50 शब्द और हिंदी में आपको 40 वर्ड प्रति मिनट टाइप कर सकते हैं, तो आपके 25 अंक पक्के हो जाएंगे। तो 50 नंबर तो आपके पक्के हो गए अगर आप 50 वर्ड इंग्लिश में आप प्रति मिनट लिखते हो और 40 वर्ड आप हिंदी में अगर प्रति मिनट लिखते हो, तो 25 अंक आपके पक्के हो गए, मतलब 50 मार्क्स आ गए आपके, 50% रेशियो आ गए 36 की जगह। हिंदी में टाइपिंग के लिए कृत देव जो आपकी 010 फॉन्ट होगा उसमें आपको टाइप करना पड़ेगा। तो ये थी इसकी क्वालिफिकेशन की। तो मैंने बताया आपको कि कितनी आपके पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए होते हैं और आप किस तरह से आपको जो इसकी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में अब बाद में बात करते हैं। टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कैसे करें, ठीक है। ये तो अपन ने जान लिया कि कितने मार्क्स लाने होते हैं और किस तरह से आपका कितना टाइमिंग आपको दिया जाएगा, कितने मार्क्स का ये टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, ठीक है। आगे अपन बात करते हैं इसकी तैयारी आप किस तरह से कर सकते हैं। तो टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करते समय आपको पता होना चाहिए कि आपका टाइपिंग टेस्ट किस तरह से होने वाला है, जो मैंने आपको बताया कि आपके कितने मार्क्स का होगा, कितने क्वालिफाई करने के लिए आपको मार्क्स चाहिए होंगे। ज़्यादातर आपको क्या करना है, टाइपिंग स्पीड जब भी आप टाइपिंग कर रहे हैं, आप ये घर पे भी सीख सकते हैं अगर आपके पास हिंदी फ़ॉन्ट स्टाइल ये सब कुछ आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में इंस्टॉल करके वहाँ पे भी आप टाइपिंग स्पीड जो है कर सकते हैं। तो उसमें क्या करना पड़ेगा आपको, इसका टाइमिंग का ध्यान रखिए और डेली प्रैक्टिस करिए। सबसे बेटर यही है कि आप सुबह में आधा घंटा प्रैक्टिस करिए, शाम को भी आधा घंटा प्रैक्टिस करिए। 1 घंटा डेली प्रैक्टिस करेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। और इतना टफ भी नहीं होता टाइपिंग टेस्ट में, सिर्फ स्पीड और आपके जो वर्ड और एक्सेल के बारे में पूछा जाता है। अब इसकी तैयारी करते समय आपको पता होना चाहिए कि टेस्ट किस तरह से होने वाला है। और ज़्यादातर जो टाइपिंग टेस्ट होते हैं उनके अंदर 35 WPM की स्पीड यानी 35 वर्ड्स जो पर मिनट की स्पीड मांगी जाती है, ठीक है। लेकिन अगर आप 50 वर्ड टाइप कर देते हैं तो आपके 25 मार्क्स, मतलब कि आपकी स्पीड अच्छी है तो आपको 25 मार्क्स मिल सकते हैं। अगर आप पर मिनट 50 वर्ड लिखते हैं इंग्लिश में तो आपकी जो 25 मार्क्स पक्के हो जाते हैं। और 95% की एक्यूरेसी मांगी जाती है, मतलब कि 95, मतलब आपको जब टाइप कर रहे हैं तो उसमें कुछ मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए वर्ड्स में, ठीक है। तो ऐसे टेस्ट के लिए आपको अपनी स्पीड के साथ साथ अपनी एक्यूरेसी पर भी ध्यान देना होता है। ऐसे नहीं कि कुछ भी टाइप कर रहे हैं, जो दिया जाता है आपको, जैसे कि कुछ पेपर दिया जाएगा जिसपे भी आपके लिखा होगा कुछ भी, तो आपको उसको देख के टाइप करना है। तो उसमें कोई वर्ड्स में स्पेलिंग वगैरह मिस्टेक्स मत करिए। अगर इंग्लिश में कर रहे हैं, हिंदी में भी वर्ड्स का ध्यान रखिए कि आप शब्दों को अच्छे तरीके से, मतलब कि उसकी जो मात्राएं वगैरह हैं उन सब चीज़ों का ध्यान रखें आप, ठीक है। तभी एक्यूरेसी मानी जाएगी 95%। यदि आपको टाइपिंग बिल्कुल भी नहीं आती तो आपने टाइपिंग सीखना अभी से शुरू कर दिए। यदि ये शुरू करने वाले हो तो सबसे पहले आपको पूरा कीबोर्ड याद रहना चाहिए, उसका एक एक कैरेक्टर आपको याद होना चाहिए। अगर आप जिसने भी अभी तक, मतलब कि जो भी अभी तक सीखा नहीं है या फिर टाइपिंग बिल्कुल नहीं आती, तो उनको पूरा कीवर्ड जो है पता होना चाहिए, उसका हर एक कैरेक्टर आपको पता होना चाहिए कहाँ पे किस टाइप से आप टाइप करते हैं। उसके बाद आपको अपने हाथ कीबोर्ड पर जमाने होते ताकि आप कीबोर्ड को देके टाइपिंग कर सकें। तो अब स्पीड जमाने होते हैं, मतलब कि आप जितना टाइप करेंगे, जितना टाइम दे सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपकी ऑटोमेटिक अपनी स्पीड बन जाती है। तो आपको कैरेक्टर धीरे धीरे याद होंगे कि नहीं एक दिन में ही सीख जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। जैसे कि अपन मोबाइल में अपन कुछ टाइप करते हैं तो अपनी वही अपन को पता होता है कि हाँ इस पर यहाँ पे ये है ये, या अगर आपको थोड़ी बहुत भी टाइपिंग आती है, आजकल तो सबको आती है लैपटॉप पे, तो अपन को वर्ड्स देखने की जरूरत नहीं होती। तो हिंदी में भी सेम यही, हिंदी में ही प्रॉब्लम आती है, तो हिंदी में भी सेम यही है कि आपको जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाएंगे आपकी एक्यूरेसी अच्छी होती जाएगी और स्पीड अच्छी होती जाएगी। बिना कीबोर्ड को याद करने के लिए, उस पर हाथ जमाने के लिए आपको किसी टाइपिंग सॉफ्टवेयर की सहायता ले सकते हैं। तो आपको टाइपिंग की जो स्पीड के लिए आप क्या कर सकते हैं, बहुत सारे टूल्स भी अवेलेबल हैं ऑनलाइन, तो आप उनकी हेल्प ले सकते हैं। इंटरनेट पे आपको टाइपिंग के लिए बहुत से सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे और ऑनलाइन तैयारी के लिए बहुत सारी साइट्स भी जो है अपन मिल जाती है। मैंने वीडियो इसीलिए बनाया कि ताकि आपको जो है किस तरह से आप स्पीड बना सकते हैं, इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया था। आपको अभी से जो है जिसने भी क्वालिफाई किया है LDC एग्ज़ाम या फिर आने वाले टाइम में भी कोई ऐसा एग्ज़ाम दे रहे हैं जिसमें आपको टाइपिंग स्पीड की रिक्वायरमेंट होगी, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा देखें आप। टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करते समय आपको पता होना चाहिए कि आपकी टाइपिंग टेस्ट की जो स्पीड है वो आपकी कितनी अच्छी है पहले, और आपको कितनी इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तभी आप इसकी जो है अच्छे से आप आगे की तैयारी कर सकते हैं। अब इसमें जो है कि बहुत सारी इसमें बताया गया कि कितनी स्पीड होनी चाहिए, कितना क्या है। मैंने आपको बताया कि कितने, अगर आप पर मिनट 50 वर्ड टाइप कर सकते हैं हिंदी में, इंग्लिश में, तो आपके 25 मार्क्स हो जाते हैं। 40 वर्ड अगर पर मिनट टाइप कर सकते हैं तो आपके 25 मार्क्स हिंदी में फिक्स हो जाएंगे। अब
जो है कि टाइपिंग टेस्ट पेपर में आपको जो भी आपको दिया जाता है अखबार या किसी बुक से लिख, जो आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप अखबार उठाइए हिंदी का और फिर टाइपिंग करना स्टार्ट कर दीजिए MS वर्ड में, या इंग्लिश का पेपर उठाइए, इंग्लिश में टाइप करना है, बुक लीजिए, बुक में से हिंदी इंग्लिश, ऐसे टाइपिंग स्पीड आप जो प्रैक्टिस डेली करिए। MS वर्ड में टाइप करते समय आप अपनी स्पीड कैसे चेक करोगे, तो उसके लिए MS वर्ड में नीचे बाएं तरफ कुल शब्द दिखाए जाते हैं। जैसे अपन वर्ड में अपन कुछ टाइप कर रहे हैं तो क्या बाएं तरफ जो है लेफ्ट साइड में आपको क्या दिखाई देगा, वर्ड्स, टोटल वर्ड्स कितने हैं, या फिर जो दिखाता रहता है वो कितने वर्ड्स हैं, 150 200, तो आप उस तरह से भी चेक कर सकते हैं पर मिनट। आप टाइमर लगा के कि हाँ कितना, जो अपने फ़ोन में टाइमिंग लगा लीजिए कि हाँ 5 मिनट में कितने टाइप कर सकते हैं अपन, हाँ, तो उसके अकॉर्डिंग वर्ड्स काउंट हो जाएंगे आपके वर्ड में और आपको पता चल जाएगा आप कितने मिनट में कितना टाइप कर सकते हो। ठीक है, यानी कि अपने अभी तक कितने वर्ड टाइप किए हैं वो आपको पता चल जाता है वर्ड में, और आपको कितना समय लेगा है। ज़्यादातर टाइपिंग टेस्ट में 10 मिनट का समय दिया जाता है। सब जितने भी मोस्टली एग्जाम होते हैं उनमें 10 मिनट का आपको टाइमिंग दिया जाता है, और पर मिनट का मैंने आपको बताया। अगर आपको और अच्छे से मार्क्स स्कोर करने हैं, क्योंकि बहुत कॉम्पिटिशन है, तो इसमें अगर आपको और अच्छे से स्कोर करना है तो आप ट्राई कीजिए कि आप पर मिनट 50 वर्ड तो टाइप कर ही लें। ठीक है, इस तरह मैंने बता दिया आपको। इस तरह से आपको हर रोज़ टाइपिंग सॉफ्टवेयर और MS वर्ड दोनों में टाइपिंग की तैयारी करनी होती है। इस तरीके से आप अपनी टाइपिंग स्पीड भी बढ़ा सकते हो, टाइपिंग टेस्ट के लिए मजबूत तैयारी भी कर सकते हैं। किसी भी टाइपिंग टेस्ट को आसानी से पास कर सकते हैं, और आपको हर रोज़ तैयारी करनी होती है, मतलब हर डेली आप प्रैक्टिस कीजिए, स्पीड पर काम करिए। लेकिन स्टार्टिंग में आपसे गलतियाँ होंगी, लेकिन आपको हार नहीं मानना है। जो भी गलतियाँ होती है, ठीक है, धीरे धीरे ही एक्यूरेसी बनती है, ऐसी दिन एक दिन में पूरी जो है मिस्टेक्स सही हो जाएगी। तो एक एक चीज़ पे कॉन्सेंट्रेट करिए, ईजिली आप टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो मैंने इसीलिए बनाया था कि कल जो आपका LDC का रिजल्ट आया है और RSMSSB का, बहुत सारे कैंडिडेट्स, जो 12,000 प्लस वैकेंसीज है इसमें, और बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो क्वालिफाई किया है, जिन्होंने रिटन एग्जाम और अब टाइपिंग टेस्ट के लिए अपेयर होने वाले हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप तैयारी कर सकते हैं, कितने मार्क्स लाने होते हैं, किस तरह से आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, ये भी मैंने आपको बताया। तो वीडियो आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट्स के जरिए जरूर बताइएगा, और भी कोई क्वेरी तो मुझे कमेंट्स के जरिए पूछ सकते हैं। थैंक यू, गुड बाय। तो मैंने बताया आपको कि कितनी आपके पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए होते हैं, और आप किस तरह से आपको जो इसकी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में अब बाद में बात करते हैं। टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कैसे करें, ठीक है, ये तो अपन ने जान लिया कि कितने मार्क्स लाने होते हैं और किस तरह से आपका कितना टाइमिंग आपको दिया जाएगा, कितने मार्क्स का ये टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। ठीक है, आगे अपन बात करते हैं इसकी तैयारी आप किस तरह से कर सकते हैं। तो टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करते समय आपको पता होना चाहिए कि आपका टाइपिंग टेस्ट किस तरह से होने वाला है, जो मैंने आपको बताया कि आपके कितने मार्क्स का होगा, कितने क्वालिफाई करने के लिए आपको मार्क्स चाहिए होंगे। ज़्यादातर आपको क्या करना है, टाइपिंग स्पीड, जब भी आप टाइपिंग कर रहे हैं, आप ये घर पे भी सीख सकते हैं। अगर आपके पास हिंदी फ़ॉन्ट स्टाइल ये सब कुछ आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में इंस्टॉल करके वहाँ पे भी आप टाइपिंग स्पीड जो है कर सकते हैं। तो उसमें क्या करना पड़ेगा आपको, इसका टाइमिंग का ध्यान रखिए और डेली प्रैक्टिस करिए। सबसे बेटर यही है कि आप सुबह भी आधा घंटा प्रैक्टिस करिए, शाम को भी आधा घंटा प्रैक्टिस करिए। 1 घंटा डेली प्रैक्टिस करेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। और इतना टफ भी नहीं होता टाइपिंग टेस्ट में, सिर्फ स्पीड और आपके जो वर्ड और एक्सेल के बारे में पूछा जाता है। अब इसकी तैयारी करते समय आपको पता होना चाहिए कि टेस्ट किस तरह से होने वाला है, और ज़्यादातर जो टाइपिंग टेस्ट होते हैं उनके अंदर 35 WPM की स्पीड, यानी 35 वर्ड्स जो पर मिनट की स्पीड मांगी जाती है। ठीक है, लेकिन अगर आप 50 वर्ड टाइप कर देते हैं तो आपके 25 मार्क्स, मतलब कि आपकी स्पीड अच्छी है तो आपको 25 मार्क्स मिल सकते हैं। अगर आप पर मिनट 50 वर्ड लिखते हैं इंग्लिश में तो आपकी जो 25 मार्क्स पक्के हो जाते हैं, और 95% की एक्यूरेसी मांगी